त्रिवेणी, वेणी मतलब होता है त्रिवेणी तीनों नदी, इनका जो अधिष्ठात्री देवता यहाँ पर मंदिर में, और उनके पास में माधव, माधव मतलब भगवान, भगवान है, इसलिए यहाँ पर गंगा जमुना सरस्वती नियम, इसलिए नियम है ये त्रिवेणी में स्नान करके इनको दर्शन करनी चाहिए, दर्शन करके फिर माधव जी को दर्शन करनी चाहिए, फिर तो ये पूरा जो हम यहाँ प्रयाग में आए हैं दर्शन करने के लिए, फिर इसका पूरी फल मिलता है। इसलिए श्रीमद् चैतन्य महाप्रभु भी इसी मंदिर में, श्री चैतन्य महाप्रभु भी आए थे, और हमारे बृहद भागवतामृत में हमारे श्री सनातन गोस्वामी वहाँ वर्णन करते हैं माघ महीना में कैसे संतों लोग यहाँ पर कल्पवास करते हैं, और यहाँ पर स्नान करके त्रिवेणी संगम में फिर मंदिर में आकर के इनको दर्शन करके फिर वो संत लोग कह रहे हैं, कहते हम लोग कितने भाग्यवान हैं जो एक में तो त्रिवेणी में स्नान है, गंगा यमुना में तीन नदियों में स्नान है, हम सबरे श्रवण कर रहे थे, ये गंगा क्या है, यमुना क्या है, सरस्वती क्या, एक साथ में स्नान फिर उसको बाद में फिर ठाकुर जी का दर्शन, हम बड़े पुण्यात्मा हैं, तभी तो इतने बड़े सौभाग्य हमको प्राप्त हुआ। श्री सनातन गोस्वामी वर्णन कर रहे हैं, संत लोग बैठ करके से आपस में बात कर रहे थे, इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्यवान जो त्रिवेणी में स्नान किया, शास्त्र में बताया एक बार कोई अगर यमुना में स्नान कर ले, गंगा को स्पर्श कर ले, उसको भगवत प्रेम भगवत भक्ति प्राप्त हो जाती है, फिर एक साथ में तीनों संगम में स्नान करके फिर यहाँ ठाकुर का दर्शन करना, समझो साधारण भाग्य से नहीं आए, कोई मत सोचे हमारे पास में पैसा था इसलिए तो आ गए, पैसा नहीं होता तो कैसे आ जाते, पैसा यहाँ नहीं ला सकता है, हाँ इसलिए भगवान की जो कृपा जो आशीर्वाद है यहाँ पर ला सकते हैं, हमें पैसा नहीं ला सकते हैं। So, under guidance of Guru Gauranga Vaishnava, the place we have come, this is the temple of Shri Veni Mahaprabhu. So, Veni means Triveni. You can see there are two deities on the altar. One is actually the representative of three rivers, Ganga, Jamuna, Saraswati. That is Veni Devi, Triveni Devi is there on the altar. And then, on next to her is Madhava deity. Ma means goddess of fortune, Dhava means her husband. So Mahalakshmi's husband is Madhav. Ma means Yoga Maya. Ma means Yoga Maya. Ma means Guru Devi, Shri Devi. All the potencies of the God indicated by the word Madhav. Radharani also called Madhav. Radharani also called Ma. Radharani is telling Yahi Madhava, Yahi Keshava, Ma Vada Kaitava Vadam. We also say Jai Radha Madhav. What does Ma means? Rama. Goddess of fortune, Radharani, and her husband Dhava means her Swami, Madhava. So we have come to this place, Chaitanya Mahaprabhu came and he had darshan of this deity. So the system is that you go to the confluence of three rivers, then you take a holy dip there. After you take holy dip there, you have darshan of Lord Shiva at Dashashwamedh place. And then you have darshan of Chaitanya Mahaprabhu's footprints. Why we must go to the footprints of Chaitanya Mahaprabhu first? Why not come here first? Because Chaitanya Mahaprabhu is Guru. If you don't worship Guru first, you will not get the benefit of worshipping Krishna. Prathamam tu gurum pujyam tatashyam mamarchanam kurvan siddhemi vaapnoti annatha nishpulabhavi. Understand? So wherever the two deities are there, Chaitanya Mahaprabhu deity and Jagannath deity. For example, in Parikrama Marg also, Murari Gupta's deity is there, Jagannath Balde Subhadra. Many people go and have darshan of Jagannath Balde Subhadra, then they turn to left and they had the darshan of Mahaprabhu. This is not correct. First you must take darshan of Chaitanya Mahaprabhu's deity, offer pranam to that deity, then you come to Jagannath Balde Subhadra. So here also we first offered obeisances to our Gurudev, who is our Gurudev, Chaitanya Mahaprabhu. And then taking his blessings, Lord Shiva's blessings, we have come to this place. So Maharaj is telling from Brihad Bhagavatamritam, that one time, Sanatana Goswami has described the glories of this place. So Narad Muni, one time he came, he saw many Brahmanas, they were taking bath in Triveni Sangam in month of Magh. Just like taking bath in Jamuna is very glorious in the month of Kartik. So similarly, in the month of Magh, the Ganga Snan is considered most auspicious. So Rupa Goswami in Bhakti Rasamrita Sindhu says, Bhakti is available to all.
आ चंडालम अमुक लोक सुलभम वर्षस्य मोक्षश्चर्य डॉग ईटर लोवेस्ट ऑफ द डॉग ईटर टू टॉप मोस्ट ब्राह्मण एनी वन कैन एग्जीक्यूट भक्ति बट ही इज गिविंग द एग्जाम्पल रूप गोस्वामी इज टेलिंग दैट गेटिंग भक्ति इज लाइक माघ स्नान वाई इन द मंथ ऑफ माघ इट्स सो मच कोल्ड नो वन वॉन्ट्स टू लीव द ब्लैंकेट रजाई एंड कम एंड टेक बाथ इन गंगा बट इफ समवन विल डेयर एंड टेक बाथ इन माघ मास इन गंगा ही विल सडनली गेट भक्ति अंडरस्टैंड इसलिए ये कभी हम तो स्नान किया लेकिन उससे ज्यादा महत्वपूर्ण किया है गंगा स्नान जमुना सरस्वती से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण किया है इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं गौर अमार जैसव स्थाने करल भ्रमण रंगे सैसव स्थान हैरव अमी प्रणय भगत संगे क्या दर्शन कैसे करनी चाहिए क्योंकि अकेले जाकर दर्शन कर लो गंगा जमुना में स्नान कर लो बल उसका जितने महत्व है कहते ज्यादा महत्व है जब संतों को साथ में उनको अनुगत में जाकर के स्नान करो तभी इसका महत्व है केवल आकर गोता लगाने पर थोड़ी तो पाप दूर होता है फिर घर में जाकर दो बार फिर पाप करना शुरू कर देंगे इसलिए उसका इतना महत्व शास्त्र में नहीं बताया सर स्नान में इसलिए महत्व बताया जब संतों को अनुगत में दर्शन करेंगे देखो एक समय कहीं कथा हो रही थी कथा में एक संत बैठ कर कथा सुन रहे थे वो बड़े भाव में डूब गए जब कथा खत्म हो गया सबके सब चले गए लेकिन वो संत वहीं पर बैठ कर कथा सुनते रहे मतलब भाव में भी बैठ रहे थोड़ी देर बाद में देखा एक काला घोड़ा कहीं भागते भागते आया और जहाँ पर कथा हो रही थी वहीं पर लौट पट खाने लग गया और देखते देखते वो घोड़ा जो काला था धीरे धीरे एकदम सुवर्ण वर्ण एकदम सोने जैसे रूप धारण कर लिया वो संत समझ गया कि साधारण घोड़ा नहीं तो उन्होंने प्रश्न किया बोले भैया तू पहले काला था उसको बाद में यहाँ पर लौट पट उठाते गाते तुम सोने जैसे हो गए मतलब क्या तुम साधारण घोड़े नहीं तुम बताओ कौन है बोले मैं तीर्थराज प्रयाग हूँ बोले पहले ये काले क्यों दिख रहे थे बोले जितने पापी लोग आकर के स्नान कर जाते हैं और अपना पाप का बोझ छोड़ जाते अभी मैं सोचता हूँ ये पाप से निकलूँ कैसे पाप से इसलिए मैं ढूंढता रहता हूँ कहाँ हरी कथा हो रही है कहाँ संतों की संग में हरी कथा कहाँ हो रही है मैं ढूंढता रहता हूँ थोड़ी देर पहले यहाँ कथा हो रही थी ना बोले हाँ बोले जहाँ हरी कथा होता वो स्थान पवित्र है वहीं पर जा करके मैं लौट पोट उठाने पर शरीर का सारे पाप दूर हो जाता है खैर पापियों का पाप को फिर दो बार लेता हूँ हाँ इसलिए यहाँ पर बता रहे हैं प्रयाग भी बता रहे हैं मैं भी अपना को पवित्र बनाने के लिए जहाँ पर संतों की हरी कथा होता है वहीं पर जा करके मैं भी लौट पोट उठाता हूँ तभी मैं पवित्र होता हूँ हाँ इसलिए सबसे ज़्यादा तो महत्वपूर्ण है हाँ इसलिए भागवत में जो तीर्थों को क्या बताया तीर्थों को बताया हाथी का स्नान जैसे एक हाथी को तालाब में लेकर के उतार करके अच्छे तरह से नहा दो हाथी का एक स्वभाव है वो पानी से उठने पर पहले ढूंढेगा कहाँ धूल है कहाँ धूल अगर धूल नहीं मिलेगा ना प्यार में रोंद करके धूल बनाएगा और सूढ़ में लेकर फर करके सारा शरीर में लगाएगा फिर जाएगा इसलिए भागवत में पंचम स्कंध में बताया ये तीर्थ स्नान करने से इतना महत्व नहीं है क्योंकि तीर्थ में जितने समय डुबकी लगाया पाप तो गया फिर जब उठोगे ना उदाहरण दिया जैसे गैया के ऊपर मच्छर लग रहा है हाँ अगर वो गैया जितना पानी में डूबता रहेगा उतना दूर में तो मच्छर लगेगा नहीं ऊपर पीठ डूब गया तो पीठ में पेट डूब गया तो पीठ में पीठ डूब गया तो सिर में सिर डूब गया तो ऊपर में वो घूमते रहते हैं फिर जब वो दो बार उठता है फिर बैठते उसके ऊपर उसी तरह कहते तीर्थ में जो स्नान है उसमें डुबकी लगाने पर क्या होगा पाप तो निकल गया कहाँ उठते रहेगा ऊपर में फिर जब दो बार उठेगा ना छठ पर सिर पर बैठेगा इसका मतलब क्या है कि जैसे हाथी को जितने समय स्नान कराया गया उतना समय तो पवित्र फिर जाकर फर्र करके सारा धूल को लगा देगा कहते हम तीर्थ में घूम करके आते हैं घूम घाम कर जाते हैं थोड़ी देर के लिए पाप को छोड़ देते फिर घर में जा करके वही फिर हाँ तेल में चर्बी मिलाना दाल में कंकड़ मिलाना और सार मिलाना सिर्फ फिर दो बार वही पाप करना शुरू कर देते हैं इसलिए बताया कि तीर्थ स्नान का जितने महत्व है उससे ज्यादा महत्व है जब भक्तों का शांत है हरी कथा सुनेंगे हरी कथा नहीं सुनेंगे केवल घूमते रहेंगे केवल पैसा खर्चा करके भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं जे तीर्थ वैष्णव नहीं से तीर्थ ते नहीं जाई जहाँ पर संतों का समागम नहीं वो जाने में जाने का कोई जरूरत नहीं केवल पैसा खर्चा होगा प्यार दर्द होगा फल देखोगे जीरो है इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं
कहते हे मान तू तीर्थ सदा रहता, कह तू क्या चाहते, बोले तीर्थ है गुरु भाई, बोले कहाँ कहाँ, बोले अयोध्या मथुरा माया काशी कांची अयोध्या सब घूमेंगे, बोले क्यों, बोले मुक्ति मिलेगी। तो भक्त मनोहर ठाकुर कहते तुम्हारा भ्रम हो गया है, तीर्थ में घूमने पर मुक्ति मिलेगी, क्योंकि जितना घूमोगे उतना मन में चंचलता आएगी, बोले यहाँ घूमे वहाँ जानी चाहिए, वहाँ घूमे वहाँ जानी चाहिए, इसलिए भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं फिर शास्त्र में बताया तीर्थ जाओ, शास्त्र तो बता रहे तीर्थ जाओ, बोले क्यों, बोले तीर्थ फल साधु संग, इसलिए तीर्थ जाने के लिए बताया, तीर्थ में संत लोग रहते हैं भक्त लोग रहते हैं, भक्तों का संग में ये हरि कथा रूपी गंगा में स्नान करने के लिए इसलिए बताए। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु जब गया गए पिंड देने के लिए अपना पिता माता की पिताजी, जब उनको गुरु जी को साथ में चैतन्य महाप्रभु मिलते हैं, महाप्रभु क्या कहते हैं, बोले प्रभु बोले गया यात्रा सफल हमार, आज गया ना सार्थक हो गया, बोले क्यों, बोले जब तक हमने देख लिया हम चरण तुम्हारे, आज मैंने अपना गुरु जी को दर्शन किया है, बोले गुरुदेव कृपा करके, कहते तीर्थ पिंड दिले तरे सही जान, जो तीर्थ में जा करके जिसको उद्देश्य में पिंड देते वही केवल उद्धार होता है। कहते तुम्हार दर्शन मात्र कोटि पितृगण सही संग भवबंध है विमोचन, लेकिन जब हम भक्तों का दर्शन से हरि कथा रूपी गंगा में स्नान करके हृदय को परिवर्तन करके प्रभु का भजन में लगाएंगे, बोले उस समय करोड़ पितृपुरुष तुम्हारा उद्धार हो जाएगा। ये चैतन्य महाप्रभु अपना गुरु जी के लिए ये बात को कह रहे हैं। इसलिए तीर्थ का जो असली फल है कथा रूपी गंगा में स्नान करके अपना जीवन को भगवान की प्रेममय बनाना, भगवान की भक्तिमय बनाना। इसलिए भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं बोले गिरिराज गोवर्धन कहाँ है, राधा कुंड कहाँ पर है, कहते जिठाए वैष्णवगण सही स्थान है वृंदावन, जहाँ पर कथा रूपी गंगा की नदी बह रही है, अगर उसमें स्नान कर लिया तो क्या होगा, बोले सारे तीर्थ में नहा लिया। देखो उसका उदाहरण देखो, ये अंग्रेजी लोग बैठे हैं, ये कहाँ के रशिया के रहने वाले, देखो गला में माला है, इनकी तिलक है, कंठी है, ये विदेश में रह करेंगे जीवन कैसे परिवर्तन हो गया, ये कौन सा तीर्थ में आज स्नान किया, उन्होंने कृष्ण कथा रूपी गंगा में इन लोगों ने स्नान किया है, इसलिए इन लोगों ने गुरु जी कथा में आए तभी इनका जीवन तिलक, लेकिन भारत में लोग कुछ को देखो गला में कंठी नहीं तिलक नहीं भजन भजन से कोई मत, भारत में रह रहे क्यों, रहने पर भी इनका जीवन परिवर्तन क्यों नहीं हुआ है, तो इनके विदेश में किसी परिवर्तन हो गया, कारण यही है इन लोगों ने संतों का संग किया है, संत संग भक्तों का वैष्णव का संग में ही ये लोग परिवर्तन हुए हैं। इसलिए भक्ति मनोहर ठाकुर कहते हैं अगर भक्तों का संग नहीं हुआ जीरो है जाना जीरो हो जाएगा। हाँ इसलिए प्रभुपाद कह रहे हैं बोले तीर्थ कहाँ पर है, प्रभुपाद कह रहे हैं जेखाने हरि कथा सही कहने तीर्थ, प्रभुपाद कह रहे हैं जहाँ पर हरि कथा है, समझो हरि कथा में स्नान नहीं कर रहे हो, बैठ बैठ के सारे तीर्थ में स्नान कर लिया। इसलिए भागवत का श्लोक है, वो श्लोक है बोले सर्वाणि तीर्थानि बसंति तत्रा जथा चुतादर कथा प्रसंग, भागवत का श्लोक है, कहते सर्वाणि तीर्थानि बसंति तत्रा, बोले सारे तीर्थ कहाँ पर हैं, बोले जथा चुतादर कथा प्रसंग, जहाँ पर भगवान की कथा है वहीं पर ही सारे तीर्थ है। कर सारे तीर्थ में घूमो तो कितना पैसा लगेगा, करोड़ रुपया लग जाएगा, तीर्थ में घूम नहीं सकते हैं, लेकिन श्री सुखदेव गोस्वामी कहते हैं ऐसे क्या उपाय हैं जहाँ एक साथ में सारे तीर्थ में स्नान कर लेंगे, बोले अगर कथा रूपी गंगा में अगर तुमने स्नान कर लिया, बोले सर्वाणि तीर्थानि पृथ्वी का सारे तीर्थ में तुम्हारा स्नान करना हो गया, मतलब ये हरि कथा की इतने महत्व, इसलिए ये त्रिवेणी जो संगम है ये भी ढूंढती है कहाँ पर ये हरि कथा हो रही है, कहाँ पर जाकर वह गोता लगा, इसलिए सबसे ज्यादा महत्व है भगवान की कथा रूपी गंगा में स्नान करने के, इस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसलिए हम लोग बड़े सौभाग्य बाद सब वैष्णव को साथ में आए हरि कथा रूपी गंगा में स्नान कर रहे हैं, हमारा दो लाभ है, एक में तो गंगा में स्नान कर रहे हैं वो लाभ है गंगा जी बना, फिर हरि कथा रूपी गंगा में समझो हमारा दोनों हाथ में लड्डू लड्डू है, हमारे दोनों हाथ में लड्डू लड्डू है, हमको दोनों चीजें हम लोगों को प्राप्त हो रहा है। बोले श्री तीर्थराज प्रयाग की Maharaj is telling the glories of this place. So one time, one Sadhu Mahatma was giving Harikatha. And at that Harikatha, after the Sadhu Mahatma was fully absorbed in Bhava, so much absorbed in Bhava and love of God, as he was speaking Harikatha, tears were flowing from his eyes. Then what happened, after he finished his Katha, one black horse came. And that black horse, he rolled in the dust at that place.
and that black horse became white horse. So then that Sadhu Mahatma asked him, who are you? Then he told, I am Tirtharaj Prayag. Because so many sinful people come from all over the world and they bathe in my waters. So my water become contaminated by their sins. So when I take the dust of this place where Harikatha is going on, then I get purity and all my sinful reactions go away. So Maharaj said that simply visiting holy places will not do. We should come there in the association of pure devotees. Srila Gurudev says that don't go on Govardhan Parikrama alone. Go with some pure devotee. Why? Because Govardhan's heart will melt when you see the pure devotee and he will say, what you want? You came in the association of pure devotee. We are coming to Veni Madhav, Veni Madhav's heart will also melt because he'll see some pure devotees with us. Then he will shower any benediction what you want. So it is told that Tatraiva Ganga Yamuna Chatatra Godavari Tatra Saraswati Cha Sarvani Tirthani Vasanti Tatra Yatrachitodara Katha Prasanga. So it is told that wherever Harikatha is going on, Ganga, Jamuna, Saraswati, Narmada, Sindhu, Kaveri, all the holy places manifested. So Rupa Goswami is telling that Aho Aho Vir Nakale Viduyate Sudha Sudharam Madhuram Pade Pade Dine Dine Chandana Chandra Sheetalam Yasho Yashoda Tanayasya Giyate. Wherever Harikatha is going on, Kali will not give any problem. Maharaj is telling that when we take bath in the holy water, then the sinful reactions, they fly in the sky or they wait upon the trees. And as soon as we come out of the river, then all the sinful reactions again come on our head. Understand? So it means that, so mala nirmochanam pumsam jalasnanam dine dine sakrut grita amrita ambasi snanam samsaram mala mochanam. It is told that it is better to hear the discourse of Bhagavad Gita and Bhagavatam from the mouths of pure devotees. Because every day you may take bath in Ganga, but Ganga may take out your sins, but Ganga will never take out your propensity to commit sins, your papa pravritti. That papa pravritti will go by repeatedly hearing Harikatha. Many people ask, if one Krishna Nam is so powerful, it can destroy all the sins, then why you have to chant 64 rounds? The answer Vishwanathacharya Thakur is telling in Madhura Kadambini, that although one Krishna Nam will take away all your sins, but your tendency to commit sins, your papa pravritti, papa vasana will not go away by one name. You'll have to chant repeatedly. Understand? Bala Hari Sankirtan ki jai. Very well, you can go. Don't delay. Take your bus seat for return. Prasad. Then you can come to Chitra. Vishnu, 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 Mahaprabhu went to Gaya, he had darshan of Ishwarpuri. So Mahaprabhu told that my coming to Gaya, I was coming for Shraddha of my father, but because I had darshan of Ishwarpuri, my Gaya visit is successful.